हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की वीडियो में बात करेंगे रेक्सकप डीएक्स के बारे में। ये आपका सिरप आपका दिख रहा होगा। ये आपका जैसे कि मैं बता देता हूँ, ये 100 ml की पैकिंग में आती है। इसकी प्राइस की बात करूँगा तो 128 प्रिंट है और 100 के आसपास में कहीं मार्केट में आपको मिल जाएगी। और सिप्ला कंपनी बनाती है और इसका काफ़ी बेहतर रिजल्ट मिला है। सिप्ला का जो भी प्रोडक्ट आता है अच्छी काम करता है। तो ये किस चीज़ में काम करेगा, कैसा खांसी में काम करेगा, मैं बता देता हूँ। जैसे आपका सूखा खांसी हो, सूखा खांसी कर आपका गला जाम हो गया हो या बोली आपका नहीं निकल रहा हो, नाक आपका जाम हो जा रहा है बार बार, इस तरह का आपका खांसी है तो आप इस सिरप को आपको यूज करने के बाद आपको एकदम राहत मिलेगी। ठीक है, ये आपको सुबह दोपहर शाम यूज करना है। ठीक है, सुबह दोपहर शाम, यानी 5 साल के बच्चा तो 5 ml देना, एडल्ट है तो बड़ा वाला ये आपका इसे सुबह दोपहर शाम खाना खाने के बाद देना है। और इसकी कॉम्पोजिशन की बात करूँ, इसमें डेक्स्ट्रामेथोर्पन और हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोराफेनारामाइन मिलेट कॉफ सिरप ये है आपका। इसमें कॉम्पोजिशन ये है। ठीक है, इसमें एंटी एलर्जिक में भी काम करेगा, जो हल्का फुल्का सर्दी उसमें भी काम करेगा। ठीक है, एंटी तुलसी, इसमें तुलसी भी है। और फॉर ड्राई कफ, यानी इसमें लिखा हुआ है ड्राई कफ, यानी सूखा खांसी में आपका काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। वाइल में खांसी बहुत तरह की होती है, सूखा होता है या गीला खांसी होता है। जैसे कि गीला कफ निकल रहा हो या नॉर्मल खांसी, तो उसमें भी ये काम करेगा। ठीक है, गीला खांसी में काम नहीं करेगा, इसमें साफ साफ लिख के देगा कंपनी टाइप का हो, यानी सूखा खांसी में काम करेगा। सिप्ला कंपनी आ गई, इसके रेक्सकप डीएक्स नाम है। ठीक है, और उसके में कॉम्पोजिशन कितना mg दिया है उसे बता देता हूँ। हाइड्रोक्लोराइड आपका 10 mg है, मिलेट 2 mg है। ठीक है, और क्लोराफेनिरामाइन आपको इसमें एमजी नहीं दिया हुआ, इसमें क्लोराफेनिरामाइन इसमें आपका डाला हुआ है। ठीक है, इस तरह आपका दिया गया है। और ये सिर्फ आपका दो पैक में आती है, एक 100 ml आती है, एक 60 ml आती है। तो डाल से 100 ml लीजिएगा और बच्चे लोग हैं तो 60 ml लेना है। तो बड़े वाले के लिए 3 टाइम और छोटे वाले के लिए भी 5-5 ml 3 टाइम। ठीक है, इस तरह से मैं यूजेस और डोजेस के बारे में बता दिया हूँ। ऐसे लेने के बाद आपको जैसे कि साइड इफेक्ट दिख रहा हो, लेने के बाद आपको चक्कर आ रहा हो, उल्टी हो रहा हो, जब आपको बॉडी मिचिंग हो, तो तुरंत डॉक्टर से जाकर कंसल्ट करें और एक गोली खाएं और रिएक्शन इससे काटें। चलिए, हमारा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर, सब्सक्राइब कर, शेयर कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इससे जो भी अपलोड कर सकते पहले आप तक पहुँचे। चलिए, ऑल द बेस्ट, थैंक यू सो मच वेरी मच।